Shifting focus now back to the National Capital Region, and open dumping grounds have become a menace for the residents since a very long time, and that has led to various civic and health-related problems in the NCR. One such dumping ground is near Ghaziabad's Indirapuram locality. Once an open area for a sewage treatment plant, now it's become a landfill over the years, despite continuous disapproval and protest by residents. The National Green Tribunal has already directed authorities to clear the waste, but residents claim basic actions are still missing. My colleague Ila has more. Right now we are standing at Shaktikhand landfill. Behind me you could see that tons of waste is gathered here and dumped here. Around 1200 metric tons of fresh solid waste has piled up at this dumping yard, which is situated in Indirapuram. And that to the displeasure of local residents, because the local residents are continuously objecting it and are saying that it is causing them health issues and also it is not good for the environment. And according to NGT, NGT had earlier directed the agencies in Ghaziabad to clear all the legacy waste on the site, which is adjacent to residential areas. But as you can see through the visuals, that piles of tons is still gathered here, and not even the legacy waste, but also the fresh solid waste is dumped here. It's not under their authority. It's the GDA which is responsible for all this dump. Now the residents are protesting it despite clear instructions from the National Green Tribune, and also the residents' displeasure. Despite the continuous displeasure, the waste dump here continues, as the Ghaziabad Development Authority is still throwing the fresh garbage waste at this dump yard. In fact, Ila also spoke to the superintendent engineer of Ghaziabad Development Authority, S.K. Sinha, who claims that for the time being, legacy waste, which had in fact piled up over there for years, has been cleared. सबसे पहली बात मैं ये पूछना चाहूंगी, जो शक्ति खंड चार फेस पे कचरा डल रहा है, वो लैंड जीडीए के अंडर आता है. वो लैंड, आप एक बात बताइए कि वो लैंड किस लिए है लीगली? इंदिरापुरम योजना का जो लेआउट प्लान है उसमें वो लैंड एसटीपी यानी कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए आइडेंटिफाइड है, और उसका टोटल एरिया 33,000 स्क्वायर मीटर है. उसके एक पार्ट में हम लोगों का सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बना हुआ है, फंक्शनल है, और उसमें के बाकी पार्ट जो अभी फिलहाल ओपन है और यूज नहीं हो रहा है, उसको डंपिंग ग्राउंड की तरह यूज किया जा रहा है. उसको डंपिंग ग्राउंड की तरह यूज क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जैसे कि एनजीटी ने भी कहा है और ऐसे लॉज भी हैं कि जहां पे रेसिडेंशियल एरिया होता है वहां पे ओपन में कचरा नहीं आप डाल सकते. इसके लिए मैडम ऐसा है कि इंदिरापुरम योजना को फिलहाल हम ही लोग मेंटेन कर रहे हैं. अब ये नगर निगम को हैंडओवर नहीं हो पाई है. मोस्ट ऑफ द सिटीज इज मेंटेन बाय नगर निगम ओनली, और नगर निगम गालंद एक विलेज है, उसमें एक बहुत बड़ा सॉलिड वेस्ट का ट्रीटमेंट प्लांट लगाने जा रहा है, लेकिन वो अभी कुछ रीजंस की वजह से स्टार्ट नहीं हो पाया है. और जब वो प्लांट शुरू हो जाएगा तो मोस्ट ऑफ द सिटी का जो भी कलेक्टेड सॉलिड वेस्ट होगा वो वहीं पे जाएगा ट्रीटमेंट के लिए. दिस इज अ टेम्परेरी फेज, जब तक वो गालंद वाला हम लोग का शुरू नहीं हो पा रहा है या नगर निगम का. और यहाँ पे भी हम लोग केवल सॉलिड वेस्ट को कलेक्ट ही नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम लोग उसका ट्रीटमेंट भी कर रहे हैं थ्रू नगर निगम. इंदिरापुरम क्षेत्र जो है नगर निगम को अभी हैंडओवर नहीं है, और वहां से जो भी कूड़ा जनरेट होता है उसकी व्यवस्था करने की पूरी जिम्मेदारी विकास प्राधिकरण गाजियाबाद की है. रही बात जो मशीन लगी है नगर निगम की, जो लिगेसी वेस्ट वहां पे था पहले से पड़ा हुआ, करीब 1,00,000 टन था, उस लिगेसी वेस्ट को प्रोसेस करने के लिए नगर निगम से और प्राधिकरण से एक हायर लेवल बैठक हुई थी. उसमें निर्णय लिया गया चलिए जो लिगेसी वेस्ट है वो प्रोसेस नगर निगम कर देगा, बट उसका जो खर्च आएगा वो प्राधिकरण देगा. प्राधिकरण ने उसका पैसा दिया, नगर निगम ने कॉन्ट्रैक्ट करके उसका बकाया टेंडर करके कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया, वो अपना प्रोसेस कर रहा है. जो ये है जो डंपिंग की आप बात कर रहे हैं इंदिरापुरम पे, और फॉर मैटर दैट मैटर एनी अदर डंपिंग साइट, ये सारी की सारी इलीगल हैं. बिकॉज जो भी यहाँ पे डंपिंग हो रही है दैट इज एंटायरली इलीगल, एंटायरली अनसाइंटिफिक एंड एंटायरली वायलेटिव ऑफ द प्रोविजंस ऑफ द सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016. इसमें ये मैटर एनजीटी में गया था, एनजीटी ने भी कुछ डायरेक्शंस पास किए थे कि टू रिमूव द
legacy waste in a time bound manner, which was never done and which has not been done even now.